press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. गुरु पूरी हड़की पड़ी बैग तहस नहस हो गए, सारा टावर टूवर सब बह गए भाई। ये क्या हाल हो गया हड़की पड़ी में, देखो क्या हाल हो रहा है। शिवम देख हड़की पड़ी का हाल। भगवान को लॉक करने का, भगवान को लॉक कर रहे हैं, गेट लॉक कर दे। भगवान ने कहा इस गेट को भी खोलो गेट से निकल।